बेआईन कप सिरप कारबार अभियान रे संबलपुर टाउन थाना पुलिस 10 जन को गिरफ्त करिछि। सेमानक निकटरू 5011 बोतल कप सिरप सहित 16,350 टंका जबत करा जायछि। शीतल षष्ठी पूर्वरु एहाको दृष्टि रे रखी निशा कारबार उपरे जोरदार धरपकड़ चलाइछि पुलिस। एही धरपकड़ बेले पुलिस को मिलिछि सफलता। गिरफ अभियुक्त मानक नाम रे पूर्वरु मध्य निशा कारबार अभियोग थिबा एसपी सूचना दैछन्ति। संपृक्त अभियुक्त मानकु गिरफ करी एसपी को ऑफिस को नेबा बेले सेमानक संपर्क गेट आगे प्रबल पाटितुंड करथिले। मिथ्या घटना रे सेमानक फसाई दिया जायतिबा अभियोग करथिले संपर्क। आम 10टा लोक अरेस्ट कर आगु भी से कप सिरप व्यापार से अरेस्ट थे ह्यूज क्वांटिटी सीज कर शीतल षष्ठी पर्यंत कंटिन्यू रही भी हमारा उद्देश्य है कि शीतल षष्ठी पर्यंत सीजन मैक्सिमम लोक फिनिश करवा।